Okay, let's start. As you know that I've been working as a motivational speaker, soft skill trainer for almost 2 years now. So this is not something motivational or like this is not also related to soft skill. But what I thought to bring in the table right now is to motivate people. Through this Facebook Live, through my YouTube channels, and spread the message to the community. Because I feel that spreading correct message is important. Because nowadays, through this social media, peoples are getting fooled because of fake things, fraudulent things. So I believe that it is the best way to communicate with my friends, colleagues, relatives, and also the huge community of my students. Because nowadays, what happens is there are distractions everywhere, right? So I am not here to give motivational lecture, speech. Okay, so I am back due to some poor connection. I have lost signal. Primarily, the language I'll use here, it will be Hindi. Because I know that there are people, they have some problem with English. So Bengali, Hindi will be the language. But as I am focusing on a broader audience, so their mother tongue is Hindi. So I think I am back again live. So what the idea of this going live is nothing, very simple, which is there are people in our country, you see, who are very motivating people. This personality, it could be anybody. It could be a sportsperson, it could be actors, singers, they all doing great job with their crafts work, and they are very motivating, right? But why I am here? I am here because I also doing this for a long period of time now. So I feel that this is the right time for me to come to this platform and give you something related to this. So I'll be coming once in a week, and I'll be sharing one story, one motivational story, life-changing story, which you have heard through social media. Because nowadays people are there in social media, so they know everything what is going around the world. But they don't have time, they are busy, they don't know the reason or the reality of those players. जैसे कि आप लोगों को पता है कि हमारे देश में बहुत सारे ऐसे इंसान हैं जिसको हम लोग मोटिवेशनल कहते हैं या इंस्पिरेशनल कहते हैं। तो उन्हीं के बारे में मेरी बात होगी, और मैं कोशिश करूंगा कि इसको सब छोटा से छोटा रखूं, लेकिन कुछ भी अच्छा चीज छोटा नहीं होता, वो बड़ा हो ही जाता है। तो मेरा मकसद यही है कि आप लोगों को मैं इन्फॉर्म करूं, आप लोगों को कुछ स्टोरी बताओ, क्योंकि हमारे जिंदगी में कुछ चैलेंजेस हैं जो कि हमें पता है, जो कि हम फेस करते हैं एवरी डे। तो उसको हम आसान कैसे करें? हम कुछ इंसानों की तरह देख सकते हैं कि उन्होंने कैसे इसको फेस किया, उन्होंने कैसे चैलेंजेस को सॉल्व किया, और दे बिकेम व्हाट दे आर टुडे। सो मैं आज जिनकी बारे में बात करना चाहता हूँ, उनका नाम है हिमा दास। आपने सुना होगा हिमा दास के बारे में। अभी हाल ही में एक रिपोर्ट आया है, जिसमें न्यूज़ आया है, जिसमें कि पता चला है कि इन द मंथ ऑफ जुलाई हिमा दास हैज वन 5 गोल्ड मेडल्स इन दिस मंथ जुलाई। सो विच इज बेसिकली वर्ल्ड रिकॉर्ड फॉर एन इंडियन। ऑल्सो She is very young, which is very, very motivating. She is only 19 years old. सिर्फ 19 साल का उम्र है उनका, और अभी उन्होंने जो अचीव कर लिया है
बहुत सारे लोगों के लिए वो एक सपना होता है, बस सपना ही होता है। तो मैं अगर हिमा दास के बारे में आपसे कुछ शेयर करूं, तो मैं शुरू करना चाहता हूं ऐसे कि आपको नाम सुन के पता चल रहा है कि हिमा दास बिलोंग्स फ्रॉम इंडिया एंड डेफिनेटली नॉट वेस्ट बंगाल। जी हाँ, वो बंगाली है, लेकिन ही बिलोंग्स फ्रॉम आसाम। और मैं अगर कुछ हाइलाइट्स के बारे में बात करूं हिमा दास के जीवन की, तो उनका जन्म हुआ एक बहुत ही गरीब फैमिली में, जो कि आसाम में, इन आसाम, ओके। और जगह का नाम है धींग। तो उनके जो पिताजी और माताजी थी, दोनों ही किसान थे, फार्मर्स, बोथ वर फार्मर्स। और ऑल्सो ऐसा नहीं है कि वो एक लौती संतान है। हिमा दास वॉज द फिफ्थ चाइल्ड, और रादर द यंगेस्ट चाइल्ड ऑफ द फैमिली। और बहुत ही कठिनाइयों को सामना करते हुए आज वो इस जगह पर आई है। आप सभी को पता है, जो पता नहीं है मैं वो तो बताऊंगा। उनके घर में हिमा दास जो है, 17 मेंबर है। देयर आर 17 पीपल इन हिमा दास हाउस इन आसाम। और वहाँ पर उन लोगों का जो प्राइमरी रोजगार है, रोजगार उसके हम लोग खेती बाड़ी बोल सकते हैं, फार्मिंग बोल सकते हैं, कुछ भी बोल सकते हैं। और उस माहौल से उनकी शुरुआत हुई। फिर उन्होंने अपना पढ़ाई किया, और रिसेंटली मतलब 2019 में, इन दिस ईयर ओनली, हिमा दास पास द एचएस एग्जामिनेशन। यस, दिस ईयर शी पास द एचएस एग्जामिनेशन। तो फिर उनका जर्नी जो है वो धींग से शुरू हुआ, जो कि आसाम की एक छोटी सी शहर है धींग। धींग पब्लिक स्कूल में उनका पढ़ाई हुआ। ऑल्सो जो कि मोटिवेटिंग था आप लोगों को बताना, कि शी वॉन्टेड टू बिकम ए फुटबॉलर। हिमा दास वॉन्टेड टू बिकम अ फुटबॉलर, बिकॉज इन हर स्टेट, इन हर फैमिली ऑल्सो सी शॉ पीपल, कि उनकी दीदी जो थी, कोई भी थी, दे ऑल आर यूज टू प्ले क्रिकेट, क्रिकेट या फुटबॉल। तो बेसिकली उनका फोकस भी क्रिकेट और फुटबॉल के प्रति था। सो शी वॉन्टेड टू बिकम अ फुटबॉलर, बट शी चेंज्ड हर डिसीजन फॉर वन रीजन। व्हेन शी नोटिस दैट इन आवर कंट्री फुटबॉल इज नॉट कंसिडर्ड अ वेरी गुड स्पोर्ट्स। आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट फिनेंशियली, बट एज अ फीमेल, इफ यू आर परसुइंग योर करियर इन फुटबॉल, देयर आर सो मेनी चैलेंजेस, यू नो, नेगेटिविटी, एंड ऑल्सो मनी इज द फैक्टर विच यू विल नॉट गेट इफ यू आर अ फीमेल एंड इफ यू आर अ फुटबॉलर इन आवर कंट्री। हालांकि हमारे देश में फुटबॉलर को उतना रिस्पेक्ट नहीं मिलता है, तो आप लोग सोच सकते हैं कि व्हेन अ फीमेल डिसाइड्स दैट शी विल बिकम अ फुटबॉलर इन आवर कंट्री, इट्स हाउ डिफिकल्ट इट इज, राइट? ओके, ऑल्सो वन थिंग, उसके बाद क्या हुआ कि उन्होंने अपना डिसीजन चेंज किया। उन्होंने सोचा कि फुटबॉल से अपना पैशन उनको स्विच करना चाहिए, और उन्होंने स्विच किया। उन्होंने अपना पैशन एथलेटिक्स में लगाया, जो कि तब बहुत पॉपुलर हो रहा था, अब भी है, लेकिन हमारे देश में हमेशा से ही क्रिकेट को जो सम्मान मिलता आया है, फुटबॉल या दूसरे स्पोर्ट्स को उतना सम्मान नहीं मिलता है। तो शी स्विच्ड हर ड्रीम पैशन फ्रॉम फुटबॉल टू एथलेटिक्स। अदरवाइज वी कुड नॉट हैव हिमा दास विनिंग सो मेनी गोल्ड मेडल्स इन दिस यू नो इंटरनेशनल चैंपियनशिप फॉर अस। सो इट्स अ वाइज डिसीजन फॉर हिम, फॉर हर। एंड उसके बाद मैंने देखा कि शी ऑल्सो रिसीव द अर्जुना अवार्ड। बहुत जनों को नहीं पता होगा, इन 2018 हिमा दास वन द नॉट वन, ही वॉज फेलिसिएटेड थ्रू अर्जुना अवार्ड, जो कि उनको हमारे राष्ट्रपति के द्वारा दिया गया था। सो शी वॉज वेरी यंग, 18 ईयर्स ऑफ एज एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम। एंड ऑल्सो उसके पहले भी उन्होंने गोल्ड मेडल जीता था एशियन गेम्स जो हुआ था 2018 में,
जो एशियन गेम्स हुआ था उसमें उन्होंने तीन दो गोल्ड मेडल और एक सिल्वर मेडल उन्होंने जीता है, 2018 की बात कर रहा हूं मैं। तो उसके बाद फिर 2018 में इन द मंथ ऑफ सितंबर, आप सभी को पता है कि देर इज अ बिग ब्रांड, स्पोर्ट्स ब्रांड, जिसका नाम है एडिडास। सो एडिडास टाइड अप विथ हिमा दास। सो इट्स अ जोक बेसिकली विच एडिडास ऑल्सो डस, कि एडिडास इक्वल टू हिमा दास। सो एडिडास आपको पता है, जो कि इतना बड़ा कंपनी है दुनिया में, स्पोर्ट्स के लिए जाना जाता है, ब्रांड है एडिडास। अगर थ्री स्पोर्ट्स ब्रांड की मैं बात करूं, नाइक, एडिडास और प्यूमा, तो एडिडास इज डेफिनेटली बी देयर इन द टॉप। सो एडिडास ने टाई अप किया उनके साथ 2018 की सितंबर में, और अभी भी उनका स्पॉन्सरशिप चल रहा है उनके साथ। अब उसके बाद अगर मैं देखूं तो फिर एशियन गेम्स के बाद उन्होंने बहुत सारे मेडल्स जीता है, नेशनल और इंटरनेशनल भी। और हाल ही में आपको सबको पता है कि शी वन फाइव गोल्ड मेडल्स, जो कि उन्होंने हाल ही में जीता है। तो मेरा कहने का मतलब यही है कि इमेजिन अ गर्ल कमिंग फ्रॉम अ स्टेट, आई एम नॉट सेइंग दैट आसाम इज नॉट यू नो ग्रेट और नो, आई एम टॉकिंग अबाउट समवन फ्रॉम अ स्टेट कमिंग एंड एट द वेरी यंग एज, शी इज ओनली 19 ईयर्स ऑफ एज एंड शी हैज अचीव्ड अ फीट विच आई फील दैट मेनी इंडियन वुमेन शुड बी प्राउड ऑफ। एंड बिकॉज इन आवर कंट्री वॉट हैपन्स इज पीपल डोंट वॉन्ट टू गिव क्रेडिट टू फीमेल वुमेन, बिकॉज आप सभी को पता है कि भारत जो है, नॉट ओनली भारत, वर्ल्ड में जितने भी देश है, दोज कंट्रीज आर ड्रिवन बाई मेल। हम लोग अगर हिंदी में बोले तो पुरुषतांत्रिक समाज बोलते हैं। तो ऐसे पुरुषतांत्रिक समाज में जब एक लड़की एक छोटे से शहर से आती है और बहुत ही कम उम्र में उसने जो अचीव किया है, मतलब 5 गोल्ड मेडल जीता है सिर्फ इस महीने में, एक साल में भी नहीं, एक महीने में, और उनकी उम्र भी ज्यादा नहीं है, उनकी उम्र है सिर्फ केवल 19 साल। तो अगर हमारे देश में इतना टैलेंट है, हमारे देश के एक प्रांत में इतना टैलेंट छुपा हुआ है, तो आप लोग सोचिए कि हमारे पूरे देश में कितना टैलेंट होगा। हाँ, किसी को प्लेटफॉर्म नहीं मिलता है। और उनका एक इंटरव्यू में वॉच कर रहा था, हिमा दास का, उस इंटरव्यू में उन्होंने ये बोला है कि आपको एक कदम आगे आना है। मतलब हमारे देश में ऐसा तो नहीं है कि आप घर बैठे हो और आपको कोई मेडल आके दे के जाएगा, ऐसा नहीं हो सकता है। आपको आगे आना है, आपको घर से निकलना है, आपको कहीं पर जाना है, खुद को प्रूव करना है, कुछ करना है, मतलब बैठ के नहीं रहना, कुछ करना है, प्रूव करना है। उसके बाद दूसरे कदम या तीसरे कदम में कोई आएगा जो आपको मदद करेगा, हेल्प करेगा, ऐसा होगा। लेकिन आपको उसके लिए पहला कदम आपको उठाना है। द फर्स्ट स्टेप यू हैव टू बी डू इट बाई योर सेल्फ, नो बडी विल डू इट फॉर यू। सो द फर्स्ट स्टेप फॉर एनीथिंग, फॉर सक्सेस, फॉर एनीथिंग, यू हैव टू गिव बाई योर सेल्फ, यू हैव टू डू इट बाई योर सेल्फ। नो बडी विल कम टू एट योर हाउस एंड टेल यू कम डू दिस। नो, पीपल ऑफ आवर कंट्री डोंट हैव द प्रिविलेज ऑफ लिविंग लाइक अंबानीज, टाटास, बिरलास, इवन दे ऑल्सो हैव देयर ओन स्ट्रगल स्टोरीज दैट आई विल शेयर लेटर, बट दिस इज द फैक्ट। यू हैव टू कम आउट ऑफ योर कम्फर्ट जोन एंड यू हैव टू डू समथिंग फर्स्ट टाइम विच विल बी चैलेंजिंग, बट आफ्टर दैट पीपल विल कम, पीपल विल ज्वाइन एंड पीपल विल हेल्प यू टू प्रोसीड फर्दर। एंड आई बिलीव दैट इफ हिमा दास कैन अचीव इट, आई बिलीव दैट इन आवर स्टेट देयर आर टैलेंटेड पीपल, देयर आर सो मेनी फीमेल एथलीट्स हु कैन डू, हु कैन अचीव समथिंग, बिकॉज इट्स ओनली बिकॉज ऑफ द मनी दे डोंट हैव, और मे बी द गाइडेंस दे डोंट गेट, और मे बी यू नो ड्यू टू द सोसाइटी सम वे दे लैक, पीयर प्रेशर, फैमिली प्रेशर दे लैक। बट आई फील इफ वी कैन फाइंड समथिंग, आई मीन इफ गवर्नमेंट डज दिस काइंड ऑफ प्रोग्राम वेयर पीपल दे स्काउट टैलेंट्स एंड दे सर्च फॉर दैट, देन आई ऑल्सो फील दैट वन डे आवर कंट्री ऑल्सो हैव अ रैंक इन द ओलंपिक गोल्ड मेडल्स, व्हेन वी ऑल्सो विल बी एबल टू अचीव एज अ कंट्री, लाइक अमेरिका, चाइना, द वे दे आर अचीविंग समथिंग एज अ कंट्री, आई बिलीव दैट वी ऑल्सो कैन अचीव समथिंग
if that thing happens from the grassroots level, like in football, it's already started. In cricket, it's always be there from so many years. So I believe that for other sports also, like for athletics, table tennis, hockey, kabaddi, koi bhi game ho, chota bada, people should come forward and should invest time in this thing. So that I feel that हमारे देश जो इतना बड़ा है उसमें कितना टैलेंट छुपा हुआ है जिसको हमको पता भी नहीं है. हमको न्यूज़पेपर में उनके बारे में पता चलता है, फेसबुक में पता चलता है, व्हाट्सएप के कुछ मैसेज के माध्यम से पता चलता है, लेकिन हम लोग भूल जाते हैं. फिर न्यूज़पेपर जो होता है वो कहीं पर चला जाता है, किसी को याद नहीं रहता है. और मैंने देखा है कि बहुत सारे स्पोर्ट्स पर्सन है जो कि एक अच्छे नेशनल इंटरनेशनल लेवल पर खेल के आए हैं और फिर वो चौकीदारी कर रही है, चाय बेच रहे हैं, ऑटो चला रहे, रिक्शा चला रहे, दुकान चला रहे. तो दिस इज़ अनफॉर्चुनेट. एक कंट्री जिसमें 130 करोड़ लोग है, जिसमें इतना सारा विकास हो रहा है, वहाँ पर ये सब चीज़ें, विच इज़ वेरी अनफॉर्चुनेट आई फील. सो मुझे लगता है कि हमको एक लर्निंग एक्सपीरियंस मिलता है हिमा दास जैसे खिलाड़ियों से, प्रोत्साहित बहुत ज़्यादा मिलती है उनसे कि हम लोग मोटिवेट हो सके, हम लोग चैलेंजेस जो आ रही है उनको हम लोग फेस कर सके. मैं यहाँ पर कोई मोटिवेशनल स्पीच देने के लिए, किसी को यू नो इंस्पायर करने के लिए नहीं बैठा हूँ. मैं यहाँ पर आया हूँ इसी कारण से कि मैं आपको एक मैसेज दे सकूँ जो कि मैं देता रहूँगा, हर वीक देता रहूँगा. हर वीक में एक या दो दिन मैं आऊँगा. आज मैंने हिमा दास के बारे में बात किया, शायद दूसरे हफ्ते मैं किसी और के बारे में बात करूँगा, मतलब कुछ ऐसी बातें जो आपको नहीं पता है, मतलब ऐसा नहीं कि जो आपको पता है ऑलरेडी, ऐसा कुछ चैलेंज जो कि उन्होंने फेस किया है, कुछ कठिन परिस्थितियां जो कि उन्होंने फेस किया है. आई विल ट्राई एंड आई विल ट्राई टू डू अ डीप रिसर्च ऑन इट एंड आई विल ट्राई टू शेयर दो स्टोरीज व्हिच इज नॉट नोन टू अस. सो थैंक यू. आई विल नॉट मेक दिस लाइव सेशन लॉन्गर बिकॉज टूडे आई नो पीपल आर रिलैक्सिंग. सैटरडे संडे इज टूडे. सो टूडे इज लेसन, not lesson, session is I'm going to end here, but I promise that next week I'll come, maybe Saturday, with some new topic, some new motivation and some more inspirational person. You also can request somebody's name if you want to hear of him, you want to know something more about him which you are not getting in the internet. So I'll do a research and I'll come again. Till that time thank you everyone for watching and liking this video. I do appreciate if you comment something, and it's almost 2 o'clock. So have a nice day and enjoy your Sunday. Thank you.